إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین, آج ہم جمعے کے خطبے کا موضوع ہے ہمارا, جو دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساری پبلک, سارے لوگ کھیلوں کے پیچھے ایک دیوانے سے بنے ہوئے ہیں. عجب طرح کی دیوانگی ہے جو لوگوں میں پائی جاتی ہے, اور پریشانی کی بات یہ ہوتی ہے, اس وقت ہوتی ہے کہ جب ان چیزوں کو لوگ اسلام سے جوڑ دیتے ہیں, اور یہی اب ذمہ داری بنتی ہے کہ اسلامی صحیح نقطہ نظر کیا ہے, یعنی اسلام کے لحاظ سے, دین اسلام کے لحاظ سے اس سلسلے میں صحیح ہدایات کیا ہے, گائیڈ لائن کیا ہے, کیا چیزیں ہمارے لیے جائز ہیں اور کیا جائز نہیں ہیں, اور کیا اس طرح کے موقع پر ہم کسی طرح کی خوشی منا سکتے ہیں یا نہیں منا سکتے, کیا یہ کوئی خوشی منانے کا موقع ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اسلامی نقطہ نظر سے, اسلامی احکام کے لحاظ سے اس سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہدایات موجود ہیں, یہ چند باتیں ہیں جو آج کے خطبے میں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی. اس لیے بھی یہ ضروری ہے آج کے اس دور میں کہ عام لوگوں کی بات تو اپنی جگہ پر ہے میرے بھائیوں میری بہنوں, لیکن اچھے خاصے ایسے لوگ جن کے بارے میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس دین کا علم ہے, یہ لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں, لوگوں کے لیڈر ہیں, ان کی باتیں سنی جاتی ہیں, تو ایسے بھی بہت سارے لوگ جنہیں علماء کہا جاتا ہے وہ بھی جو اس طرح کی بیماری کے شکار ہوتے ہیں, یعنی ان کا بھی طریقہ ہوتا ہے کہ وہ بھی اس میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیتے ہیں, اور جب ان سے اس طرح کی کوئی بات کہی جائے کہ یہ سب چیزیں لہو لعب میں آتی ہیں, ان چیزوں کے چکر میں کیوں پڑتے ہیں, یہ سب چیزیں کیوں, یہ جو ہے ہمارے اسلام میں صحیح نہیں جائز نہیں, تو یہ ایک عادت ہوتی ہے کہ فوراً جو ہے کچھ حدیثیں پیش کر دی جاتی ہیں, کچھ باتیں پیش کر دی جاتی ہیں کہ آپ کیسے کہتے ہیں یہ تو حدیث میں آیا ہے, قرآن کی آیتیں پیش کر دیتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارا, یہ بہت بڑی مصیبت ہے ایک ہماری میرے بھائیوں, ان لوگوں کی طرف سے جنہیں علماء کہا جاتا ہے, جن کے ذہنوں میں شاید یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ ہم سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی, ہم تو اللہ تبارک و تعالی کے یہاں سے دھلے دھلائے ایسے آئے ہوئے ہیں کہ ہم سے کسی غلطی کا کبھی صدور نہیں ہو سکتا. غلطی کسی سے بھی ہوتی ہے, کمیاں کسی کے اندر بھی پائی جاتی ہیں,
दुनिया में मेरे भाइयों कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसे कोई गलती नहीं होती है। उलमा से भी गलतियां होती हैं, उनके अमल में भी कोताहियां पाई जाती हैं, उनके अंदर भी इस तरह की चीजें पाई जाती हैं, लेकिन जब कोई बात ऐसी कही जाए कि ये इस्लाम में नहीं है या ऐसा तरीका सही नहीं है तो उसे मान लेना चाहिए। आम लोग मान लेते हैं, लेकिन एक आलिम की परेशानी ये होती है कि जब उसके सामने कोई बात कही जाए तो फौरन कुरान की एक आयत कोई हदीस पेश कर देते हैं जो उस मौके की नहीं होती है, यानी उससे दलील लेना सही नहीं होता। एक बड़ा गलत तरीका एक आजकल आ गया है कि हम कुछ गलतियां करते हैं तो उन गलतियों को सही साबित करने के लिए कुरान की किसी आयत का सहारा ले लेते हैं, किसी हदीस का सहारा ले लेते हैं, और क्या पेश करते हैं, अरे भाई ये तो हदीस में है, आप क्यों मना करते हैं। तो ये चीजें हैं जो लोगों के अंदर पाई जाती हैं। आज के खुतबे में इसी तरह की बातें खेल कूद को लेकर के जो पाई जाती हैं और जो हदीसें पेश की जाती हैं उसके लिए, वो हदीसें आज के इस खुतबे में इंशाअल्लाह पेश करने की कोशिश करेंगे, और गलत मौके पर उसे पेश करके गलत दलील ली जाती है इस बात पर खास तरीके से तवज्जो दिलाने की कोशिश करूं। सबसे पहली बात मेरे भाइयों, ये बात जहन में आप रख लीजिए कि खेल कूद ये इसका ताल्लुक किसी भी दीन या किसी भी मजहब से नहीं होता, और कभी भी इन चीजों को दीन या मजहब से नहीं जोड़ा जा सकता। ये कुछ तफरीही चीजें हो सकती हैं लोगों के लिए, जिसे आज की जबान में आप इंटरटेनमेंट कहते हैं, कुछ इंटरटेनमेंट की चीजें ये हो सकती हैं जो लोग करते हैं या दुनिया में पाई जाती हैं, या बड़े बड़े इवेंट उसके लिए लोग मुनक़िद कराते हैं और पेश करते हैं, बड़े बड़े मेले की शक्ल चीजें इख्तियार करती, ये चीजें लोगों के इंटरटेनमेंट की तो हो सकती है लेकिन इनका ताल्लुक दीन या मजहब से नहीं होता। तो ये पहली बात ये ध्यान में रहनी चाहिए। दूसरी बात ये है कि किसी भी खेल को देखना, खेलना, उसका जायज होना, उसका हराम होना हमारी शरीयत के लिहाज से हमें इसके बारे में देखना है और इसके बारे में सोचना। एक आम शरीयत का उसूल ये है कि अगर कोई भी खेल बिनफ्सही हराम नहीं है और उसमें कोई हराम चीज नहीं पाई जाती है तो शरीयत में उसकी मुमानात नहीं होती है, वो मना नहीं होता। ये एक आम जो है उसूल है, एक जाब्ता है शरीयत का, इसे ज़हन में रखिए। और ऐसे तमाम खेल जिसके अंदर किसी भी तरह का कोई हराम पाया जाता है, हराम की कोई शक्ल पाई जाती है, तो वो सारे खेल इस्लाम की निगाह में हराम होते हैं। ये एक ज़ाब्ता है, एक उसूल है, एक ज़ाब्ता है। उसके बाद ऐसे बहुत से खेल हो सकते हैं दुनिया में जिसका हराम और हलाल से कोई ताल्लुक तो नहीं शरीयत में, ना हराम होने के ताल्लुक से कोई बात है, ना हलाल होने के ताल्लुक से कोई बात है, कोई बात जिक्र ही नहीं की गई है उसके ताल्लुक से। तो ये तमाम खेल भी मेरे भाइयों, अगर उसमें कोई हराम ना हो तो शरीयत में ये सब की सब आम इबाहत यानी जायज होने के हुक्म में आते हैं। ये थोड़ी सी बात थी जो हमने खेल के ताल्लुक से आपके सामने पेश की। असल मसला खेलने का यहां नहीं है, असल मसला है खेल देखने का, और खेल के पीछे जो दीवानगी पाई जाती है उस दीवानगी का। आज के खुतबे में अगर जिक्र है मेरे भाइयों तो इस चीज का है, ये नहीं कि ये खेल जायज है या नहीं है, हमें इससे नहीं यहां पे ये नहीं जिक्र करना है कि ये जो खेल खेला जा रहा है ये शरीयत में हलाल है या हराम है, इसके ऊपर बहस नहीं करनी है। ये कभी भी आप किसी भी मौके पर सवाल करें तो हर खेल के ताल्लुक से जो इस्लामी नुक्ते नजर है वो आपके सामने पेश किया जा सकता है। हमारे जो भी भाई यहां मौजूद हैं या जो भी इसे सुन सकते हैं मेरी इन बातों को, जाहिर सी बात है कि उनका इस खेल के खेलने से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपके सामने जो ये बातें पेश कर रहा हूं तो इस वजह से नहीं पेश कर रहा हूं कि आपका इस खेल से कोई ताल्लुक,
बल्कि ये इसलिए पेश की जा रही हैं चीजें कि आज हम इनडायरेक्ट तरीके से इन सब चीजों से जुड़े हुए हैं। खेल चाहे दुनिया में कहीं भी किसी भी मैदान पर हो रहा हो, किसी भी तरह का खेल हो रहा हो, आज की दुनिया में जो वसाइल और जराए पाए जाते हैं, जो मींस और जो है सोर्सेस पाए जा रहे हैं, उसकी वजह से पूरी दुनिया के लोग उसके पीछे दीवाने होते हैं। एक दीवानगी का समा होता है। तो ये चीजें कहां तक दुरुस्त है? जब लोग इसके पीछे रहते हैं, आप कुछ से कहिए कि भाई ये क्या आप अपना वक्त जाये कर रहे हैं इसके पीछे, क्यों आप जो है दीवाने हो रहे हैं? अरे जो खेल रहा है आप क्यों उसके पीछे पड़े हुए? तो फिर कुछ हदीसें हैं जो फौरन पेश कर दी जाती। ये तीन हदीसें हैं जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, जो आम तरीके से ऐसे मौके पर ये हदीसें पेश की जाती। एक बड़ी मशहूर हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा गुजर रहे थे रास्ते से, तो आपने देखा कि दो कबीले के लोग तीर अंदाजी में यानी तीर चलाने में एक दूसरे के साथ मुकाबला कर रहे हैं। उस जमाने के खेल यही होते थे, मर्दों वाले खेल होते थे। तो उसमें से एक बड़ा मशहूर खेल था, वो खेल यह है कि तीर चलाते थे, तीर का जो निशाना है उस निशाने को दिखाने के लिए, एरो जैसी आज जिसे आज की जबान में आप कहते हैं उसी को तीर कहा जाता है। तो तीर चलाने के मुकाबले होते थे, और एक ऐसी चीज थी ये जो जंग के मैदान में काम आती थी, यानी उस जमाने का बच्चा बच्चा इन चीजों को सीखता था और लोग अपने बच्चों को इसे सिखाते थे। ऐसा कुछ नहीं होता था कि कुछ खास लोग हैं उनके दरमियान किसी तरह का कोई खास जो है मुकाबला मुनाकिद कर दिया गया, कोई मैच है वो खेलेंगे और लोगों के सामने वही हीरो बन करके रहेंगे और जब सब लोग उनको देख करके तालियां बजाएंगे, ऐसा नहीं होता था। बल्कि शक्ल ये होती थी कि सभी बच्चे तीर चलाना ये सीखते थे। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी यह हदीस मरवी है लेकिन वो ज़ईफ़ है, लेकिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का यह कौल है। आप कहते हैं कि अल्लमू औलादकुम अर्रिमायत वस्सिबाहत वल्फुरूसियत, या बाद रिवायतों में वरुकूब अल्फरसी, कि अपने बच्चों को सिखाओ। क्या कहते हैं उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कि अपने बच्चों को सिखाओ। क्या सिखाओ बच्चों को? तीर चलाना सिखाओ अपने बच्चों को, अपने बच्चों को सिखाओ तैरना। सिबाहार में कहते जिसे आज कल आप स्विमिंग कहते हैं, तैरना पानी में, कहा कि जो है तैरना सिखाओ बच्चों को, बच्चों को तीर चलाना सिखाओ, बच्चों को तैरना सिखाओ। और कहा वरुकूब अल्फरसी, घोड़े पर सवार होना बच्चों को सिखाओ। जो ये उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, क्यों जो है ये चीज उस जमाने में होती थी कि बच्चे बच्चे को ये चीज सिखाई जाती थी, क्योंकि यही चीजें जंग के मैदान में काम आती थी। और इसी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी तारीफ भी की है और इसका बड़ा अजर व सवाब भी बयान किया है। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, वाईदू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल तुरहबून बिही अदु अल्लाह व अदुवकुम, कि तुम तैयारी करो। तमाम मुसलमानों से बात कही, तुम तैयारी करो दुश्मनों के मुकाबले में, जो भी ताकत है उसे जो है काम में लाते हुए, जो भी सलाहियत है उसे काम में लाते हुए तैयारी करो। उसमें दो बातें जिक्र की अल्लाह तबारक व तआला ने,
ایک قوہ کا لفظ ذکر کیا اور رباط الخیل یہ دوسری چیز. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ الا ان القوۃ الرمی الا ان القوۃ الرمی الا ان القوۃ الرمی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ قوہ جو کہا گیا ہے قرآن میں یہ کیا ہے؟ یہ تیر اندازی ہے, تیر چلانا. اس زمانے کا دشمن کے مقابلے کا سب سے اہم یہ ہتھیار مانا جاتا تھا. ایک تو تلوار ہے, تلوار آمنے سامنے جب مقابلے کے لیے آئے تو تلوار چلا دیتے, لیکن تیر کا معاملہ یہ تھا کہ تیر آدمی دور سے بھی چلا کر کے دشمن کو مار سکتا ہے, گھائل کر سکتا ہے. تو یہ دور سے بھی دشمن پہ حملے کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ سے کہا کہ وہ اس کی تیاری کریں, اسے سیکھیں, اس کی ٹریننگ لیں. اور یہی کھیل تھا وہ, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے راستے سے تو کھیل کیا چل رہا تھا؟ اسی کی طرف ہم آ رہے ہیں, تیر چلانے کا. دو جو ہے قبیلوں کے درمیان تیر چلانے کا مقابلہ ہو رہا تھا. صحیح حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ ارمو یا بنی ما السماء فإن اباکم کان رامیا. کہا آپ نے کہ اے بنو ما السماء, بنو ما السماء سے مراد اسماعیل علیہ السلام کی اولاد, اسماعیل کی اولاد. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ عرب جو لوگ تھے یہ اسماعیل علیہ السلام سے ہی ان کا نسب جا کے ملتا ہے, جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ جب زمزم کا یہ کنواں ظاہر ہوا, معجزے کے طور پر یہ چیز ظاہر ہوئی, تو وہاں پہ آبادی شروع ہوئی, اور وہی آبادی جو ہوئی ہے وہی لوگ عرب کہلائے ہیں بعد میں. تو یہ عرب جو لوگ ہیں یہ اصل میں ان کا نسب ملتا ہے اسماعیل علیہ السلام سے. تو آپ نے کہا کہ اے بنو ما السماء, آسمان کے پانی کے بیٹو, یہ اردو میں اس کا معنی ہوتا ہے, آسمان کے پانی کے بیٹے. کہا اس کا مطلب ہوتا ہے اسماعیل کی اولاد. اسماعیل علیہ السلام کے لیے یہ لقب کیوں دیا گیا؟ کیونکہ جو زمزم نکلا ہے یہ زمزم بھی جو ہے اسماعیل علیہ السلام, انہی کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ زمزم کا کنواں معجزاتی طور پر ظاہر کیا تھا. تو یہ پانی, زمزم کا پانی, یہ خالص اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک خاص عنایت ہے, ایک خاص گفٹ ہے, جو اللہ تبارک و تعالی نے اسماعیل علیہ السلام اور ان کے بعد کے لوگوں کے لیے اسے ظاہر کیا. تو کہا اسماعیل کی اولاد تم تیر چلاؤ, تیر چلاؤ, تیر چلاؤ, مقابلہ کرو. یعنی آج کی زبان میں جسے آپ کہتے ہیں کہ کسی کو شاباشی دینا, کسی کو موٹیویٹ کرنا کسی کام کے لیے, کسی کو ابھارنا کسی کام کے لیے, شاباشی دینا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرتے ہوئے آپ نے ان کو شاباشی دی اور کہا کہ ارمو وانا مع بنی فلان, تم لوگ یہ تیر اندازی کرو, میں فلاں قبیلے کے ساتھ ہوں. دو قبیلے تھے, ایک کہا کہ میں فلاں قبیلے کے ساتھ ہوں. جیسے ہی آپ نے یہ بات کہی تو دوسری قبیلے کے لوگوں نے اپنا ہاتھ روک لیا, اب مقابلے کے لیے وہ تیار نہیں, اپنا ہاتھ روک لیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, اب تو ہم نہیں لڑتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھئی آپ مقابلہ کرو. کہا کہ آپ ان کے ساتھ ہیں, ہم کیسے مقابلہ کریں گے؟ یہ تو مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا نا, کیونکہ ہم جیت بھی نہیں سکتے اور ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے. آپ ان کے ساتھ ہیں, ہمیں کیسے یہ گوارا ہوگا کہ وہ ہار جائیں؟ جس کے ساتھ آپ ہوں وہ کیسے ہار سکتا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد جب محسوس کیا اس کو تو کہا ارمو وانا ما معکم کلکم, چلو تم سب لوگ تیر اندازی کا یہ مقابلہ کرو, میں تم سب کے ساتھ ہوں. یعنی میں سب کے ساتھ ہوں,
मैं सबको शाबाशी दूंगा इसके लिए, सबको मोटिवेट करूंगा और सबके लिए मैं जो है दुआ कर रहा हूं, तुम सब जो है चलो इसमें हिस्सा लो। ये एक हदीस है, मशहूर हदीस, हदीस का तर्जमा हमने आपके सामने पेश कर दिया। अब इस हदीस को सामने रख करके क्या बातों किस बात के लिए दलील ली जाती है इससे कि खेल देखना जायज, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर जो है उस खेल को देखने के लिए आप खड़े हो गए। दूसरी बात क्या कि आप सिर्फ जो है खेल ही की बात नहीं है, आपने उनको उभारा खेलने के लिए, इसलिए मालूम यह होता है कि जो लोग खेल रहे हैं उनको उभारने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए अपनी टीम को इख्तियार करके, अपनी कोई फेवरेट टीम मुतय्यन करके हम उनका सपोर्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक को सपोर्ट किया। ये चीजें होती है मेरे भाई, इस तरह से दलीलें लेना शुरू कर देते हैं लोग कि ये सब क्या है, हम जो करते हैं वो जायज है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। मेरे भाइयों, सबसे पहली बात, ये खेल नहीं, ये कोई आम खेल नहीं है। ये जो तीर चलाने का मामला था मेरे भाइयों, ये कोई इंटरटेनमेंट का, जैसे आजकल ये बना लिया गया है फनून लतीफा जिसे कहा जाता है, ये जो चीजें बना ली गई हैं तफरीह की, ये कोई तफरीह का सामान नहीं है। ये खेल क्या था उसको समझने की जरूरत है। ये तीर चलाना उसकी मशक करते थे, ये फौजी ट्रेनिंग है, ये वक्त बर्बाद करने के खेल नहीं है। ये उस जमाने में दुश्मन से मुकाबले के लिए ये बड़ी अहम चीज होती थी, और इसी वजह से उस जमाने का बच्चा बच्चा फौजी होता था। ऐसा नहीं था कि आज के जमाने की तरह से फौज अलग होती है और जनरल पब्लिक अलग होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी मुकाबले के लिए गए तो ऐसा नहीं था कि आपके पास सहाबा की अलग से फौज थी और कुछ और दूसरे सहाबा थे जो इसमें पब्लिक के तौर पर थे और वो फौज में शामिल नहीं। ये तो इस्लाम का तरीका यह है कि जब ऐलान कर दिया जाए तो सबको शरीक होना, और हर आदमी फौजी होता है उसका। ये उस जमाने की आम बात होती थी, सिर्फ मुसलमानों का मामला नहीं है। लेकिन अभी हालात बदल गए, अब क्या है, एक जनरल पब्लिक होती है और उसके मुकाबले में कुछ लोग होते हैं हर मुल्क में जिन्हें फौजी कहा जाता है। उस मुल्क की फौज होती है। आज ये सारी ट्रेनिंग किनके लिए होती है, फौजियों के लिए होती है। तो फौजी ट्रेनिंग कह लीजिए, फौजियों की ट्रेनिंग हो रही है, उनको देख करके हौसला अफजाई कीजिए, बिल्कुल जायज है। ये तो वो शक्ल थी, ये कोई खेल कूद नहीं था वैसा जैसा आज के लिए खेल कूद बना लिए है वक्त की बर्बादी के लिए। ऐसे कोई खेल कूद नहीं था, ये तीर चलाने का काम मेरे भाइयों वही था उस जमाने में। इस्माइल अलैहिस्सलाम भी अपने दौर में करते थे, और हर बहादुर आदमी तीर चलाना जानता भी था और सीखता भी था कि कभी भी दुश्मन से मुकाबले के लिए जब वक्त आएगा तो अपना डिफेंस कर सकता है। ये डिफेंस की कुव्वत पैदा करने की एक जो है शक्ल होती थी जो उस जमाने में अपनाई जाती थी। ये तो मेरे भाइयों पहली बात हो गई, पहली हदीस हो गई जो हमने आपके सामने पेश की। एक दूसरी हदीस है, ईद का मौका था, ईद के मौके पर हबशा के कुछ लोग वही सामान जो जंग के मैदान में दुश्मन को मारने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, जिसे मैंने अभी कहा फौजी ट्रेनिंग के तौर पर जो चीजें की जाती थी उस जमाने में, तो वही चीजें वही हथियार उनके साथ खेलते थे हबशा के लोग। तो खुशी का मौका है तो खेलते थे, ये खेलने में ट्रेनिंग के तौर पर ये चीज होती थी। बाकायदा उनको मारते नहीं थे, दिखाते थे उनको मार रहे हैं, उनको बचाव करना है, वो कैसे बचाव करेंगे। तो इस तरीके से एक ट्रेनिंग होती थी जो उस जमाने में की जाती थी।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईद का मौका था, मस्जिद नबवी का सहन था और उसी सहन में हबशा के लोग खेल रहे थे। खुशी के मौके पर इस तरह की चीजें भी वो लोग करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी से पूछा, अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा कि क्या आप देखना पसंद करेंगी, यानी जो ये खेल रहे हैं, क्या आपकी भी ख्वाहिश है कि आप जो है खेल देखना चाहती है? उन्होंने देखने की ख्वाहिश जाहिर की तो आप उनके लिए बैठ गए और पीछे से वो, ताकि पर्दे का भी एहतमाम रहे, वो पीछे से उनका खेल देखती रही। अभी एक दूसरी हदीस है, ये भी सही हदीस है बिल्कुल। अब इस हदीस को लाकर कहां फिट किया जाता है कि यार खेल रहा है कोई तो खेलना जाए, खेल को देखना जायज है, कोई हर्ज की बात नहीं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा और सिर्फ आप ही ने नहीं बल्कि आपने अपनी बीवी को भी दिखाया, तो एक और चीज उसमें जोड़ दी जाती है कि औरतें भी मर्दों का खेल देख सकती हैं, कोई हर्ज नहीं, जायज है। तो ये गलत जो है, यानी हदीसों को गलत जगहों पर पेश कर दिया जाता है। ये भी मेरे भाइयों, ये आज की दुनिया के इंटरटेनमेंट के जो खेल है ना, ये वो खेल नहीं था, ये वो फौजी ट्रेनिंग के जो खेल होते थे, ये वो खेल था। और इसमें कोई नहीं, आज के जमाने की अगर मिसाल पेश करूं तो आप देखते होंगे इसी बेंगलुरु शहर के अंदर एयर शो होता है, ये फौजी लोग जो है हवाई जहाज कैसे उड़ाते, लोग जाते हैं देखने के लिए, इसको जाके देखो कोई बात। तो ये फौजी ट्रेनिंग की चीज थी, ये जिसको देखें ताकि वो लोग खेलें, उनको और जो है जोश मिले, जितना ज्यादा खेलेंगे उतनी ही इस फौज की ट्रेनिंग होगी ये, और फौज जितनी अच्छी तरह से ट्रेंड हो जाए उतना ही अच्छा है, मैदान जंग में कल को यही लोग काम आने वाले हैं। ये तो फौज की ट्रेनिंग की बात है मेरे भाई, और इसी वजह से ये चीजें थी और इसी वजह से वो मस्जिद के सहन में भी खेल रहे थे और उनको मना नहीं किया। उमर रजी अल्लाह तआला ने उनको रोकना चाहा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि छोड़ दो उनको खेलने, तो कोई हर्ज नहीं है। तो ये एक दूसरी हदीस थी, मैं इस हदीस के ताल्लुक से बातें और भी पेश कर सकता हूं, लेकिन बस इतनी बात वक्त का लिहाज करते हुए जो बात असल कहनी है आखिर में वो बात जो है कहीं रह न जाए, इसीलिए ये बात यहीं पे रोकता हूं, इसको भी दलील के तौर पर पेश करते। लेकिन ये कौन सा खेल था, ये आज के जमाने का वो खेल जिसमें सिवाय वक्त की बर्बादी के और कुछ नहीं, जिसमें जो है इंसान जिसके पीछे पड़ करके अपने सारे फराइज भूल जाता है, जिसमें सारे सिवाय दुनियादारी के और कोई चीज नहीं होती, जाहिर सी बात है कि यह उस तरह का खेल नहीं है, इसको उस मौके पर नहीं पेश किया जाएगा। उस जमाने में दूसरी कौमों के पास बहुत सारे खेल थे, उस जमाने में भी बहुत सारे खेल थे, लेकिन ऐसे किसी खेल के बारे में तो कहीं किसी हदीस में भी नहीं आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके देखा हो, या किसी सहाबी ने जाकर के देखा हो, या उन लोगों ने उसमें जाकर के हिस्सा लिया हो, कभी नहीं। हां, घोड़े की सवारी, अब तीसरी हदीस जो है घोड़े की सवारी की बात है। उस जमाने में घोड़े का मुकाबला भी होता था, घोड़े का मुकाबले की बात यह है कि घोड़े पर सवार होकर के तेज घोड़े को दौड़ाना, ऊंट की सवारी के मुकाबले भी हुआ करते थे, ये सब चीजें भी हुई है, लेकिन इन सब का ताल्लुक भी उसी से है। जंग के मैदान में जाते थे तो घोड़े पे सवार होकर के जाते थे, और ये जरूरी था उस जमाने में हर शख्स के लिए, छोटे से ही उनको ये चीजें सिखाई जाती थी, उनका बच्चा बच्चा इस चीज को जानता था। ऐसा नहीं है कि हमारे दौर के लिहाज से कि आज बच्चा बच्चा मेरे भाइयों इन खेलों का तो दीवाना है, और उनमें से अक्सर लोग ऐसे हैं जिनको खुद उन खेलों के बारे में कुछ पता नहीं होता। तो ये चीजें हैं, ये बातें हैं। आज सूरत हाल क्या है,
और किस चीज की तरफ हम तवज्जोह दिलाना चाहते हैं अपने बच्चों को खास तरीके से, अपनी जो है उस नौजवान नस्ल को जो इसके पीछे दीवाने हो रहे हैं। ये किसी एक खेल के बारे में बात नहीं कह रहा हूं, ये बात भी मेरी नोट कर लीजिएगा, ये तमाम खेलों के बारे में बात कह रहा हूं जो आज की इस दुनिया में, जो महज़ब दुनिया कहलाती है, आज की इस महज़ब दुनिया में जिस जिन खेलों का आयोजन होता है, जो खेल मुनक़िद कराए जाते हैं और एक तमाशा होता है, बेहयाई के ऐसे मनाजिर होते हैं, ऐसा तूफान बदतमीजी उसमें बर्पा किया जाता है जिसके बारे में हर कोई जानता है। इस तरह की किसी चीज की हम हौसला अफजाई करें, हम उसको देख करके उसके पीछे अपना वक्त लगाएं, अपना कीमती वक्त बर्बाद करें, यहां तक कि नमाज का वक्त आ जाए तो नमाज की भी परवाह नहीं। ये सूरत हाल यही होती है जिनकी दीवानगी होती है, फिर वो कोई चीज नहीं देखते उसको, उनके सारे फराइज छूटते हैं, उनकी ड्यूटीज छूटती है, और यहां तक सूरत हाल हो जाए कि पूरी कौम को छुट्टी दे दी जाए। इतनी अहम चीज है दुनिया की ये, इतना आम मामला है कि पूरी कौम चलो जो है इसी में लग जाओ, अब हमें दुनिया में और कोई काम नहीं रह गया है। जब सूरत हाल ये है, ऐसे वक्त में मेरे भाइयों, जिस वक्त ये उम्मत बहुत सारे जख्मों से कराह रही है, कहीं जलजले की मार है तो कहीं तूफानी बारिशों का लोगों को सामना है, और ये सारी परेशानियां खुद मुस्लिम उम्मत मुस्लिमा को है, हमारे अपने बच्चों को है, जो बच्चे किसी बिल्डिंग के अंदर दब करके दुनिया से रुखसत हो गए। हमें इसकी कोई परवाह नहीं है, कितने बच्चे हैं जो बिलक रहे हैं, न उनके लिए खाने का सही से इंतजाम है, न उनकी तालीम और तरबियत के लिए उनके वालिदैन के पास मुनासिब पैसे हैं, लेकिन इसके मुकाबले में आप देखें तो अरबों खरबों रुपये इन जो है खेलों के पीछे लुटाए जाए। न जाने हमारी कौम के कितने बच्चों के मुस्तकबिल संवर जाते मेरे भाइयों, कितने लोगों की जरूरतें पूरी हो जाती। अगर ये पैसे जरूरतमंदों तक पहुंचते तो उनकी जिंदगी के हालात बदल सकते थे। वो तो हर चीज अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन ये जाहिरी असबाब की बात करते, ऐसा लग रहा है कि हमारे लिए सिर्फ अब इनके अलावा दुनिया में कोई काम ही नहीं रह गया, और पूरी कौम दीवाना है इसके पीछे। और इस दीवानगी का आलम ये है, खुशी मनाने की आप इनके मनाजिर देखें तो मेरे भाइयों, दूसरी कौमें मनाती होंगी खुशियां इस तरह की, उनका अपना मामला है, लेकिन हम मुसलमान हैं, हम एक ऐसे दीन के मानने वाले हैं जिस दीन ने हमें खुशी मनाने का तरीका भी बताया है और गम मनाने का अंदाज भी हमें सिखाया है, हमें ऐसे ही नहीं छोड़ दिया है। पहले तो ये कोई खुशी मनाने का मौका नहीं है, खुशी मनाने की कोई चीज नहीं है, ये उससे भी एक बड़ी चीज ये हमारे बहुत से भाई लोग कर रहे हैं ये, इसीलिए कह रहा हूं। अगर आप में से भी किसी ने ऐसा कुछ जो है सोचा हो या किया हो तो ये गलत चीज है, इसीलिए पेश कर रहा हूं कि लोगों ने इसको इस्लाम और कुफ्र का मसला बना लिया है। इस्लाम और कुफ्र का मसला क्या मतलब है इसका, कि अगर किसी मुस्लिम कंट्री की कोई टीम जीत गई तो गोया कि इस्लाम को फतह हासिल हो गई। ये
क्या है ये इस्लाम और कुफ्र? खेल खेल नहीं, इस्लाम और कुफ्र की जंग बना दिया। कल को सब हारेंगे तो उसके बाद कहोगे कि पूरी दुनिया से इस्लाम हार गया। बाकायदा लिख रहे हैं लोग ये बातें, आप देखिए पढ़ करके जो है, चाहे व्हाट्सएप के ग्रुप हो या कहीं और हो, अच्छे पढ़े लिखे लोग जो है, और ऐसे लोग जिनको आप उलमा कहते हैं वो भी उसमें जो है शामिल हैं। ऐसा ट्रेंड बना हुआ है, ट्रेंड चल रहा है, इस्लाम जीत गया, इस्लाम की कुफ्र पर फतह हो गई। कहां सो रहे हैं, कहां अपनी कौम को सुला रहे हैं, और किन चीजों को की तरफ अपनी कौम को लेकर के जा रहे हैं। अरे होना तो ये चाहिए कि हमें इन चीजों से क्या लेना देना है, कौन जीता कौन हारा कौन क्या कर रहा है, हमें उससे क्या लेना देना है? हमें तो अपने काम से काम रखना है, हमारे जो फराइज हैं, हमारी जो ड्यूटीज हैं, हमें उसे अदा करना है। हम कहां पीछे रह गए हैं? दुनिया के सारे खेलों में सारी मुस्लिम कंट्रीज सबसे लास्ट में हो मेरे भाइयों, तो इस्लाम को कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे। लेकिन अगर ये सूरत हाल ऐसी हो कि हम आज की इस टेक्नोलॉजी के दौर में दुनिया की सारे मुल्कों से बिल्कुल लास्ट में हो, तो ये हमारे लिए सोचने की बात है। आज दुनिया की जो तरक्की याफ्ता मुल्क है मेरे भाइयों, आज की जो टेक्नोलॉजीज है और उसके इस्तेमाल में दुनिया की कौमें कहां तक पहुंची हुई है, और हमारा हाल क्या है, कभी हमने सोचा नहीं। लगता है कि हम तो बिल्कुल पहले नंबर पर है हर चीज। जो सोचने की चीजें थी उसके पीछे जाने के बजाय हमने अपना वक्त खेल कूद में लगाने को मुनासिब समझा, और आज पूरे तरीके से हमारी पूरी कौम उसके पीछे लगी हुई है। कुछ लोग ऐसे हैं जो तनकीद कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो वाहवाही कर रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो इसे इस्लाम और कुफ्र की जंग बना रहे हैं। खेल सिर्फ खेल होता है, इसका और इसकी न दीन से ताल्लुक होता है, न किसी मजहब से, और न ही इसकी हार जीत इस्लाम और कुफ्र से कोई ताल्लुक रखती है मेरे भाई। ये चंद बातें थी मैंने पेश की आपके सामने। और कभी भी कोई भी शख्स ये बात कह सकता था इन हदीसों को पेश करके जो मैंने शुरू में आपके सामने पेश कर दी, कि आप कैसे कह रहे हैं ये बात, इस्लाम में तो ये जायज है, और इन्हीं हदीसों को गलत जगह पर लोग पेश करते हैं, गलत तरीके से उसको दलील के तौर पर पेश करते हैं, वो गलत चीजें हैं। खेल ये हमारी जिंदगी का कभी भी मकसद नहीं हो सकता। खेल एक जरूरत है, वो भी जायज खेल। जरूरत का मतलब ये है कि सिर्फ वर्जिश के तौर पर, यानी सेहत के लिए, और उसी हद तक जितनी उसकी जरूरत है। अगर ये सेहत की जरूरत दूसरे जराए से पूरे हो जाए, जैसे आजकल बहुत से ऐसे सोर्सेस पाए जाते हैं जिसके जरिए से इंसान अपनी सेहत को कायम भी रख सकता है, बाकी भी रख सकता है, हर रोज आधा घंटा वर्जिश करे काफी है उसके लिए, किसी भी खेल में कोई हिस्सा न ले, कोई मसला ही नहीं है उसके लिए, बस इसी हद तक उसकी गुंजाइश है मेरे भाइयों, और इससे ज्यादा इस्लाम का उससे कुछ भी लेना देना नहीं है। इसलिए अल्लाह के लिए अपने औकात को इसके पीछे मत लगाइए, और कभी भी इसके तबसरे पर, उसके बाद तबसरे का मसला होता है, तबसरा एनालाइज करना जिसे कहते हैं, उसमें अपने वक्त को मत बर्बाद कीजिए, और कभी भी किसी भी व्हाट्सएप या और भी किसी भी ग्रुप में इसको लेकर के किसी तरह का कोई भी पोस्ट न कीजिए, न देखिए, न इसमें हिस्सा लीजिए। यही इस्लामी हिदायत है जो आज आपके सामने पेश करना जरूरी था।